हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक। दिस इज द वीडियो नंबर 11 ऑफ चैप्टर नंबर 1, लाइफ प्रोसेस, न्यूट्रिशन एंड डाइजेशन। स्टूडेंट्स, दिस इज द लास्ट वीडियो ऑफ दिस चैप्टर पार्ट 1, न्यूट्रिशन एंड डाइजेशन। इन दिस वीडियो, आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ ऑल द टॉपिक एंड एक्सप्लेनेशन फॉलोइंग द टीचिंग स्टेप्स, आई एम गोइंग टू गिव द complete sum up of the summary and exercises of this chapter. We will do some question answer of this chapter also. So see here, this is the summary of chapter 1, nutrition and exercise. So in the summary, first of all, in the beginning of chapter I will told you about living, what is living and non-living. So living ke characters hum logon ne dekhe the, what are livings? ओके, लिविंग कैन मूव फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस, लिविंग कैन एक्सक्रीट, लिविंग कैन रिप्रोड्यूस, लिविंग कैन बी सेंसिटिव, लिविंग कैन नीड ऑफ फूड, एयर एंड वाटर, ऑल आर द डिफरेंट कैरेक्टर्स ऑफ लिविंग बींग वी आर ऑलरेडी डिस्कस। देन वी डिस्कस अबाउट लाइफ प्रोसेस, वॉट आर लाइफ प्रोसेस, ऑल द कलेक्टिवली, ऑल द सम ऑफ दीज प्रोसेसेस कलेक्टिवली नोन एज लाइफ प्रोसेस, विच आर नेसेसरी टू मेंटेन अवर लाइफ। Means nutrition, digestion, excretion, reproduction, all are collectively sum up and known as life process. Okay, after that life process, from where organism get their energy, from there where they found the energy, the ultimate source of energy in this planet is sunlight, but the food is also a organic source of energy, so organism take the food and get energized. So the topic is nutrition and nutrient we are discussed. Nutrition में हम लोगों ने देखा था कि organism कैसे food को intake करते हैं, and nutrients are the carbohydrate, protein, lipids, vitamins, mineral, etc. Then modes of nutrition. Mode of nutrition में there are two type of mode of nutrition, autotrophic and heterotrophic. Autotrophic mode of nutrition means photosynthesis. The organism who prepare their own food, they are able to prepare their own food, they are autotroph. So green plants can prepare their own food with the help of photosynthesis, so they are the autotroph. And heterotroph are those group of organism which cannot prepare their own food, they depends on other, they need ready-made food, so they are the heterotroph. Okay, on the basis of these characteristics, the heterotroph can again further divided into three type: saprophytic, parasitic and holozoic. Saprophytic or saprotroph are those organism who take their nutrition from dead and decaying materials. सड़े गले पदार्थों से अपना न्यूट्रिशन लेते हैं और उसको saprophyte कहते हैं। For example, इसमें fungus is the example of saprophytic nutrition. Parasites, those organism who feed their nutrition upon or inside the host organism. जैसे इसमें हमने एक प्लांट का एग्जांपल आपको बताया था, अमरबेल का, कस्कुटा का प्लांट। कस्कुटा का प्लांट अपने होस्ट में होस्टेरिया को इंजेक्ट करके उससे अपना न्यूट्रिशन लेता है, ठीक है। मॉस्किटोज, फ्लाई, लाइस, लीच, ये सब जो हैं पैरासाइट्स हैं, और ये इग्जो पैरासाइट्स हैं। इंडो पैरासाइट में एस्केरिस, टेपवॉर्म, ये सब इंडो पैरासाइट हैं। तो पैरासाइट ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो दूसरे ऑर्गेनिज्म से अपना न्यूट्रिशन लेते हैं, शक करते हैं। एंड होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, होलोजोइक में ऑर्गेनिज्म कंप्लीट किसी ऑर्गेनिज्म को इनगल्फ कर लेता है या उसको टुकड़ों में काट के खा लेता है, इंजेस्ट करता है, दैट इज होलोजोइक। वी ह्यूमन बीइंग्स आर कम्स इनटू द होलोजोइक न्यूट्रिशन मोड ऑफ न्यूट्रिशन, ठीक है। सो दीज आर द थ्री टाइप और कैटेगरी ऑफ हेटरोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन, इन विच ऑर्गेनिज्म डिपेंड्स ऑन अदर एंड टेक देयर फूड। आफ्टर दैट हमने न्यूट्रिशन इन प्लांट्स में फोटोसिंथेसिस को डिटेल में पढ़ा था। What are the conditions for photosynthesis? What are the raw material for photosynthesis? In the presence of sunlight, chlorophyll, carbon dioxide and water, plants prepare glucose and water and oxygen gas is released. तो photosynthesis हमने देख लिया था, ठीक है। तो nutrition in plants में photosynthesis very important. After that nutrition in animals हमने देखा था। On the basis of food habit, animals can be divided into थ्री पार्ट: हर्बीवोर्स, कार्निवोर्स एंड ओमनीवोर्स। हर्बीवोर्स आर सच ऑर्गेनिज्म हु फीड ऑनली हर्ब्स, जो ग्रीन प्लांट्स खाते हैं, जैसे गोट है, काऊ है,
रैबिट एक्सेट्रा। कार्निवोर्स आर फ्लैश ईटिंग एनिमल्स, जो ओनली फ्लैश खाते हैं, मीट खाते हैं, फॉर एग्जाम्पल वल्फ, लायन एक्सेट्रा। एंड ऑमनिवोर्स आर सच ऑर्गेनिज्म हु ईट बोथ, दे कैन बी ईट ग्रीन प्लांट्स और फ्लैश बोथ, जो दोनों खाते हैं उनको ऑमनिवोर। फॉर एग्जाम्पल ह्यूमन बींग्स, ओके, क्रो एक्सेट्रा, बियर एक्सेट्रा, ये सब एग्जाम्पल है। आफ्टर दैट हमने देखा था डिफरेंट स्टेप्स ऑफ न्यूट्रिशन। डिफरेंट स्टेप्स ऑफ न्यूट्रिशन में इंजेशन, डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन, एसिमिलेशन और इजेशन, दीज आर द फाइव स्टेप्स ऑफ डिफरेंट स्टेप्स ऑफ न्यूट्रिशन, जिसमें ऑर्गेनिज्म पहले इंजेस्ट करता है फूड को, फिर डाइजेस्ट करता है, फिर उसको एब्जॉर्ब किया जाता है, देन एसिमिलेट एंड फाइनली इजेस्ट, अनडाइजेस्टेड फूड इज इजेस्ट आउट। आफ्टर दैट हमने डिस्कस किया था न्यूट्रिशन इन अमीबा, न्यूट्रिशन इन सिंपल एनिमल, अमीबा एंड पैरामीशियम। अमीबा और पैरामीशियम जो है यूनिसेलुलर प्रोटोजोआ है, और ये बैक्टीरिया डायटम्स यूनिसेलुलर एल्गी को फीड करते हैं, एंड दे शो द होलोजोइक मोड ऑफ न्यूट्रिशन एंड फैगोसाइटोसिस ऑल्सो। ओके, आफ्टर दैट हमने देखा था न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बींग्स और कॉम्प्लेक्स मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म। न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बींग्स में हमने एलिमेंट्री कैनाल डिस्कस किया, हमने डाइजेस्टिव ग्लैंड्स को डिस्कस किया, हमने उसके पूरे पार्ट्स को डिस्कस किया, हमने लीवर को देखा, हमने पैनक्रियाज को देखा, सेलेबरी ग्लैंड्स को डिस्कस किया, ओइसोफेगस, स्टमक, माउथ ओपनिंग, स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन, उसके सारे पार्ट्स का स्ट्रक्चर सब कुछ हमने डिस्कस किया न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बींग्स में, ठीक है, एंड कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम को हमने डिस्कस किया, ठीक है। एंड लास्ट में हमने डिस्कस किया था डेंटल केयरिज, दांतों की देखभाल कैसे करेंगे, हाउ वी प्रोटेक्ट आवर डेंटल केयरिज, हम अपने टीथ की प्रोटेक्शन कैसे करेंगे, इनेमल को कैसे प्रोटेक्ट करेंगे फ्रॉम द बैक्टीरियल अटैक। बैक्टीरिया हमारे टीथ के ऊपर एसिड सिक्रीट करती हैं, जिसकी वजह से हमारे दांतों में होल्स हो जाते हैं, तो हमको अपने दांतों की सफाई रखनी है, रेगुलर ब्रश करना है और इन सब चीज़ों का ध्यान रखना है। तो ये पूरा समअप है, पूरा समअप है इस चैप्टर का, न्यूट्रिशन एंड डाइजेशन, दिस इज द पार्ट वन ऑफ लाइफ प्रोसेस। आफ्टर दैट मैं कुछ क्वेश्चन आंसर आपसे डिस्कस कर लेना चाह रहा हूँ, सम एक्सरसाइजेज, दिस इज द लास्ट पॉइंट ऑफ दिस चैप्टर। तो एक्सरसाइज की अगर बात करें तो आपके पास एनसीईआरटी बुक है, एनसीईआरटी बुक में पेज नंबर 101 पे आप देखेंगे देयर आर सम क्वेश्चंस गिवन ऑन योर एनसीईआरटी बुक, तो यहाँ से आप कुछ क्वेश्चंस कर सकते हैं, मैं कुछ क्वेश्चन पढ़ के आपको समझा दे रहा हूँ और आप इसके आंसर अच्छे से लिख लीजिएगा, कर लीजिएगा, ठीक है। सी द फर्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट आर द डिफरेंसेस बिटवीन ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन एंड हेटरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। पहला क्वेश्चन है कि ऑटोट्रॉफिक और हेटरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन में क्या डिफरेंस है, तो मैंने आपको बताया था ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन इज द मोड ऑफ न्यूट्रिशन इन विच ऑर्गेनिज्म प्रिपेयर देयर ओन फूड, तो फोटोसिंथेसिस इसका एग्जाम्पल हो गया, ग्रीन प्लांट्स इसके एग्जाम्पल हो गए। और हेटरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन में ऑर्गेनिज्म डिपेंड्स ऑन अदर्स, ठीक है, कुछ नॉन ग्रीन प्लांट भी होते हैं जो हेटरोट्रॉफ होते हैं, जैसे फंजाई, फंगस, कुछ इंसेक्टिवोरस प्लांट भी होते हैं जो हेटरोट्रॉफ होते हैं, एंड ऑल द एनिमल्स आर हेटरोट्रॉफ, ठीक है, जो डिपेंड्स ऑन अदर्स फॉर देयर ओन फूड, ओके, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, वेयर डू प्लांट्स गेट ईच ऑफ द रॉ मटेरियल रिक्वायर्ड फॉर फोटोसिंथेसिस, रॉ मटेरियल कहाँ से मिलता है प्लांट्स को रिक्वायर्ड फॉर फोटोसिंथेसिस, तो रॉ मटेरियल में कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर, दे गेट कार्बन डाइऑक्साइड फ्रॉम एटमोसफियर थ्रू स्टोमेटा, स्टोमेटा के थ्रू, लीफ के थ्रू प्लांट के पास कार्बन डाइऑक्साइड आ गया रॉ मटेरियल, और सॉइल से रूट के थ्रू, जाइलम के थ्रू वाटर आ जाता है लीफ के पास, तो रॉ मटेरियल वहाँ से पहुँच गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट इज द रोल ऑफ एसिड इन आवर स्टमक, दिस इज द थर्ड क्वेश्चन। सी दीज ऑल क्वेश्चन गिवेन इन योर एनसीईआरटी बुक पेज नंबर 101। व्हाट इज द रोल ऑफ एसिड, एसिड का क्या रोल है आपके स्टमक में, हमारे स्टमक में एसिड का ये रोल है, एसिड कैन किल द पैथोजेन विच कम्स अलॉन्ग विद द फूड, जो फूड के साथ पैथोजेन इंटर कर जाते हैं उसको किल करने का काम करता है एसिड, साथ ही साथ फूड को डाइजेस्ट करने का भी काम करता है और फूड को एसिडिक बना देता है ताकि फूड डाइजेस्ट हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट इज द फंक्शन ऑफ डाइजेस्टिव इंजाइम, डाइजेस्टिव इंजाइम का क्या फंक्शन है,
तो कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम में आपने देखा था सेलेबरी ग्लैंड से सलाइवा निकलता है, सलाइवा में सेलेबरी एमाइलेज होता है। इसका फंक्शन है इट हेल्प इन द डाइजेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन लिपिड्स एंड ऑल, जो भी फूड कंपोनेंट हम खाते हैं उसको डाइजेस्ट करने में इसका रोल होता है। पैनक्रिया से पैनक्रियाटिक जूस निकलता है, लीवर से बाइल जूस निकलता है, ये सारे जूसेस सारे इंजाइम्स कलेक्टिवली हेल्प करते हैं फूड को डाइजेस्ट करने में। ओके और फूड को डाइजेस्ट करने के बाद उसका एब्जॉर्प्शन किया जाता है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ इज द स्मॉल इंटेस्टाइन डिजाइन टू एब्जॉर्ब डाइजेस्टेड फूड। स्मॉल इंटेस्टाइन कैसे डिजाइन की गई है फूड को एब्जॉर्ब करने के लिए? स्मॉल इंटेस्टाइन बच्चों उसमें फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस पाए जाते हैं। फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं जस्ट लाइक इस तरह का कुछ प्रोजेक्शंस होता है, फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस, और इसके अंदर ब्लड वेसल्स और कैपिलरीज गई रहती है। फूड जो है यहाँ से इंटर कर जाता है, एब्जॉर्ब कर जाता है इसके अंदर, ठीक है, और यहाँ से एब्जॉर्ब करके ये ब्लड स्ट्रीम में मिक्स हो जाता है, ब्लड स्ट्रीम में। तो फूड इज एब्जॉर्ब थ्रू स्मॉल इंटेस्टाइन बाय फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस नोन एज विलाई, ठीक है, विलाई के द्वारा इसको एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। एंड देन इट गोज टू द ब्लड स्ट्रीम एंड देन इट एसिमिलेटेड, एसिमिलेट होकर सेल के अंदर जाता है, जिसकी वजह से फिर हमको वहाँ से एनर्जी मिलती है। तो ये कंप्लीट फाइव क्वेश्चंस का मैंने आपको आंसर बताया, हिंट बताया। दिस इज ऑल अबाउट दिस वीडियो नंबर 11 एंड कंप्लीट चैप्टर न्यूट्रिशन। तो ये रहा बच्चों इस चैप्टर की समरी और एक्सरसाइज। आई होप आपको समझ में आया होगा ये चैप्टर। इसके बाद हम लोग लाइफ प्रोसेस चैप्टर का ही पार्ट टू रिस्पिरेशन, इन नेक्स्ट वीडियो वी विल स्टार्ट अबाउट रिस्पिरेशन। ओके सो थैंक यू एवरीवन, स्टे एट योर होम, बी सेफ, ऑलवेज क्लीन योर हैंड रेगुलरली, वियर द मास्क एंड बी हेल्दी। थैंक यू।